ये है हमारे गार्डन की ताज़ी ताज़ी स्ट्रॉबेरी को धो के मैंने काटा है। तो ये थोड़ी खट्टी थी, इसमें मैंने थोड़ी सी हाफ टी स्पून मैंने इसमें ब्राउन शुगर मिक्स कर लिया है, क्योंकि मुझे लगता है कि ब्राउन शुगर जो है वो थोड़ा कम डैमेज करती है इंस्टेड ऑफ वाइट शुगर। दैट्स वाई मैं हर चीज़ पे ब्राउन शुगर डाल लेती हूँ। पता नहीं, मुझे तो ये लगता है, आपको क्या लगता है प्लीज़ ज़रूर बताइएगा कि ब्राउन शुगर ठीक है कि वाइट शुगर। अभी मैं खाऊंगी स्ट्रॉबेरी, तो आप भी जाइए, आप भी कुछ खाइए। आज मैं बना रही हूँ आलू गोभी। ये आलू गोभी मैंने काट के रखी है, साथ में इसमें मैं डालूंगी एक टमाटर, एक हरी मिर्च, इसमें मैंने डाला है प्याज। अभी मैं इसमें डाल रही हूँ देसी घी। तो प्याज मैंने ब्राउन करने रखा था, साथ में मैंने डाला था इसमें थोड़ा देसी घी। अभी मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा ज़ीरा, 1 टीस्पून ज़ीरा, थोड़ा सा अदरक लहसुन पेस्ट, डालूंगी मैं थोड़ी कुटी लाल मिर्च 1 टीस्पून, वन टीस्पून इसमें मैं हल्दी डालूंगी, 1 टीस्पून इसमें मैं नमक डालूंगी। ये बस हो गया रेडी। इसमें अभी मैं आलू को भी डाल दूंगी। इसको थोड़ा सा मिक्स करूंगी, फिर इसको मैं कुकर बंद करके 2 मिनट के लिए लगाऊंगी, बस 5 मिनट के लिए लगाऊंगी। फिर इसके बाद मैं ये रेडी हो जाएगी। बस 5 मिनट के लिए कुकर को मैं लगाऊंगी, बंद करूंगी, जिससे लगाऊंगी 2 जी। तो इसको मैंने 2-3 विसल दिए थे, आलू गोभी गल गई है। इसके बाद इसमें मैं डालूंगी हरी मिर्च और ऊपर से कटी हुई अदरक, ऊपर से पिसा हुआ गरम मसाला, और इसके साथ मैं इसमें डालूंगी धनिया और मेथी थोड़ी सी। बस इसको मैं 2 मिनट के लिए दम दूंगी, फिर इसको मैं उतार रही हूँ, क्योंकि ये ऊपर से मैंने मसाले वगैरह हरा मसाला डाला, वो सारा मिक्स हो जाए। तो आलू गोभी मेरे हो गए रेडी। साथ में ये पकोड़े भी बन रहे हैं, अभी डाले हैं ये, इसको लगेंगे 2-4 मिनट जी। तो इसको मैंने 5 मिनट दम दिया था, तो अभी ये हो गया है। अभी इसको मिक्स कर दूंगी, आलू गोभी हो गई रेडी अभी, और मैं चाय पीऊँगी, साथ में पकोड़े खाऊँगी। ओके बाय जी। तो वो आलू गोभी के साथ पक रहे हैं, बन रहे हैं यहाँ पे पकोड़े। साथ में मैं बना रही हूँ यहाँ पे आलू प्याज के पकोड़े। यहाँ पे बन रहा है आलू गोभी, यहाँ पे बन रहे हैं पकोड़े जी। तो पकोड़े मेरे हो गए रेडी, साथ में मेरा आलू गोभी भी रेडी हो गया है। तो अब मैं चाय पीऊँगी, साथ में पकोड़े खाऊँगी, साथ में ये हर्बल टी बना रही हूँ। आज मैंने इसमें अदरक नहीं डाली, आज बस मिंट ग्रीन टी और साथ में एक टी बैग डाला है। उसके ऊपर से मैं बाद में डालूँगी इसमें ब्राउन शुगर, और इसको छान के फिर मिल्क पाउडर डाल के तो इसको पीऊँगी। ठीक है। तो इसके बाद कल हम गए थे एक दावत पे, तो नेक्स्ट थोड़ी सी वीडियो वहाँ पे मैंने बनाई थी, वो थोड़ी सी दिखाऊंगी आपको। तो थोड़ी सी लुक कराऊंगी अपनी आलू गोभी की। लगभग ये थोड़ा सा ड्राई नहीं लग रहा मुझे। क्रीम डालना क्रीम अच्छा आपको
guys. Yeah. It's to ruin your video, so yeah. Alright. Calm down, Abdullah. Calm down, bro. Exact clap the line. There's Yeah. rest on that. ये तो बड़ा अच्छा मौसम है आज. Yeah, I know the बच्चे प्ले कर रहे हैं गेम. मैं खा रही हूँ फ्रूट. ये है वो तो मेलन, सॉरी स्वीट मेलन. तो अभी फ्रूट खाएंगे, बच्चे प्ले करेंगे. इसके बाद मैं बनाऊंगी अपने लिए चाय.